हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। जय जगन्नाथ। सभी रसिक जनों को मेरा सादर प्रणाम। तो प्रीवियस पार्ट में हमने भगवान जगन्नाथ जी की दयालुता का पहला एस्पेक्ट जाना, यानी प्रसादम। हमने सुना कि कैसे माता पार्वती की कृपा के कारण भगवान जगन्नाथ जी कैसे प्रसादम के विचार के साथ इस धरती पर आए। तो आइए आगे बढ़ते हैं और भगवान जगन्नाथ जी के बारे में थोड़ा और जानते हैं। भगवान जगन्नाथ जी की कृपा का दूसरा एस्पेक्ट है रथ यात्रा। पूरी सृष्टि में केवल और केवल भगवान जगन्नाथ जी ही ईश्वर का ऐसा रूप है जो ऐसी भव्य सवारी का आनंद लेते हैं। भगवान के किसी और रूप में आपको ऐसा देखने को नहीं मिलेगा। जैसा कि हम जानते हैं, जगन्नाथ मंदिर में दर्शन करने के कुछ नियम हैं। केवल हिंदू ही मंदिर के भीतर प्रवेश कर दर्शन कर सकते हैं, परंतु भगवान जगन्नाथ जी को ये कैसे मान्य होगा? वो तो लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स हैं। तो भगवान जगन्नाथ जी बोलते हैं, ठीक है, हिंदू मेरे दर्शन करने के लिए भीतर आएं और बाकियों को मैं स्वयं बाहर आकर दर्शन दूंगा। तो हर वर्ष भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा निकलती है और भगवान स्वयं बाहर आकर अपने दर्शन सबको देते हैं। कितने मर्सीफुल हैं हमारे भगवान जगन्नाथ जी। आप सबने देखा होगा कि भगवान जगन्नाथ जी की आंखों के ऊपर आईलिड्स नहीं हैं और उनकी आंखें एकदम राउंड राउंड हैं, यानी गोल गोल, ताकि वे अपने भक्तों को हर समय बिना पलक झपकाए दर्शन दे सकें। भगवान जगन्नाथ जी के मंदिर के कपाट 24 घंटों में केवल 2 घंटों के लिए ही बंद किए जाते हैं और इसमें भी भगवान आराम नहीं करते। कहते हैं इन 2 घंटों में भगवान देवी देवताओं को अपने दिव्य दर्शन देते हैं। क्या किसी और मंदिर में ऐसा देखने को मिलेगा? बिल्कुल नहीं। तो ये था भगवान जगन्नाथ जी की दयालुता का दूसरा पहलू। आइए अब जानते हैं भगवान जगन्नाथ जी की कृपा का एक और पहलू, पतित पावन। भगवान जगन्नाथ जी पतितों पर भी अपनी कृपा करते हैं। भगवान जगन्नाथ जी प्राणियों का घमंड तोड़कर अपनी करुणा कृपा प्रदान करते हैं। एक बार सुदर्शन जो भगवान के दाहिने हाथ में होते हैं, उन्हें घमंड आ जाता है कि मैं हूँ जो भगवान की रक्षा करता हूँ। बाकी सारे वेपन्स तो भगवान जी के बाएं हाथ में हैं और मैं भगवान के दाहिने हाथ में हूँ, इसलिए मैं स्पेशल हूँ। तो भगवान तो अंतर्यामी हैं। वे समझ जाते हैं कि सुदर्शन को घमंड आ गया है। प्राउड तो बड़े बड़ों का फॉल डाउन कर देता है। मेरे प्यारे रसिक जनों, भगवान से प्रार्थना कीजिए कि हमें कभी भी अपनी भक्ति या भक्त होने पर घमंड ना हो। अब जगन्नाथ भगवान तो पतित पावन हैं। भगवान जगन्नाथ जी सुदर्शन से बोलते हैं कि दूर दक्षिण दिशा के एक द्वीप पर मेरा प्रिय भक्त हनुमान मेरा भजन कर रहा है। कृपया जाओ और उसे बोलो कि उनके भगवान राम, जो कि जगन्नाथ जी के रूप में उन्हें याद कर रहे हैं। तो सुदर्शन वहाँ जाते हैं और हनुमान जी से कहते हैं कि आपको भगवान बुला रहे हैं। तो हनुमान जी कहते हैं, आप चलो, मैं आ रहा हूँ। अब सुदर्शन चक्र में तो घमंड आया हुआ था कि वे ही भगवान के प्रिय भक्त हैं। तो वे अब एक षड्यंत्र रचते हैं ताकि हनुमान जी भगवान से मंदिर के भीतर भेंट ही ना कर पाएं। वे अपने आप को 4 चक्रों में डिवाइड कर लेते हैं, हर एक द्वार पर एक चक्र। तो हनुमान जी प्रथम द्वार पर आते हैं और देखते हैं कि सुदर्शन चक्र वहाँ घूम रहा है। ऐसे वे बाकी तीनों द्वारों पर भी जाते हैं और पाते हैं कि सभी द्वारों पर सुदर्शन चक्र घूम रहा है। तो हनुमान जी समझ जाते हैं कि सुदर्शन उन्हें भगवान से मिलने ही नहीं देना चाहते। तो वे भगवान जगन्नाथ जी से प्रार्थना करते हैं और भगवान उन्हें 6 और हाथ देते हैं। हनुमान जी अपने 4 हाथों से 4 चक्रों को अपनी मुट्ठी में झपट लेते हैं और बाकी हाथों से भजन कीर्तन करते भगवान से मिलने जाते हैं। अब सुदर्शन तो समझ रहे थे कि हनुमान किसी भी तरह भीतर नहीं आ सकता, क्योंकि उन्होंने तो चारों द्वारों पर 4 सुदर्शन चक्र को छोड़ रखा था और हनुमान जी ने तो चारों चक्रों को मुट्ठी में ही झपट लिया और हनुमान अब भगवान के समक्ष आए। अब सुदर्शन हैरान हो जाते हैं कि हनुमान अंदर कैसे आ गए, मैंने तो पूरा खेल बाहर रच रखा था। तो भगवान जगन्नाथ जी अपने प्रिय भक्त हनुमान से बोलते हैं, आओ आओ मेरे प्रिय भक्त आओ। और भगवान अब सुदर्शन की ओर देखते हैं। सुदर्शन जी को समझ आ जाता है कि भगवान ने उनका घमंड तोड़ने के लिए ही हनुमान को यहाँ बुलाया था। अब भगवान कहते हैं, क्योंकि सुदर्शन तुम्हें घमंड आ गया
कि मैं हमेशा तुम्हें अपने दाहिने हाथ में धारण किए रखता हूँ, तो अब से तुम मेरे बाईं तरफ होगे, और क्योंकि तुमने एक स्टिक यानी छड़ी की तरह व्यवहार किया, इसलिए अब से तुम मेरी बाईं तरफ छड़ी के रूप में ही होगे। सुदर्शन को अब समझ आ जाता है कि उन्होंने घमंड किया। वे भगवान से कहते हैं, मुझ पर कृपा करो। तो भगवान जगन्नाथ जी बोलते हैं, ठीक है, तुम अब से मुझसे अलग नहीं होगे और तुम हमेशा मेरे मंदिर के शिखर पर होगे। अगर कोई बाहर से सुदर्शन चक्र के दर्शन कर लेगा तो वे मेरे दर्शन करने के बराबर ही होगा। तो इस तरह भगवान जगन्नाथ जी को गर्वगंजन भी कहा जाता है। गर्व मीन्स प्राउड और गंजन मीन्स टू ब्रेक, यानी अहंकार को तोड़ने वाला। तो देखिए हमारे भगवान कितने दयालु हैं। वे नॉन डिवोटीज का घमंड तो तोड़ते ही हैं और अपने डियर मोस्ट डिवोटीज का भी घमंड तोड़ते हैं। तो ये था भगवान जगन्नाथ जी की कृपा का एक और पहलू, गर्व गंजन। अब भगवान जगन्नाथ जी की एक और सुंदर सा पहलू बचा है जो हम नेक्स्ट पार्ट में सुनेंगे। और अगर आपको हमारी कृष्णा भक्ति रस वीडियोस चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर 00639175375145 पर अपना नाम और शहर लिखकर हमें मैसेज भेज सकते हैं। बोलिए जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा माई की जय।